हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू आर्चेस वर्ल्ड। आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल आर्चेस वर्ल्ड में। कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप बहुत ही एंजॉय कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ रेसिपी शेयर करने वाले हैं दिल्ली की बहुत ही फेमस शाही टुकड़ा की रेसिपी, जिसे कि आज हम बनाने वाले हैं तवे के ऊपर। बहुत ही सिंपल तरीका है, तो ज़रूर से पूरी वीडियो को आप बिना स्किप किए वॉच करें, और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें। तो चलिए ज़्यादा देर नहीं करते और आज की इस बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी को करते हैं स्टार्ट। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने एक बर्तन लिया है। बर्तन के अंदर मैं पानी डालूंगी, जिससे कि हम सबसे पहले चाशनी बना के तैयार कर लेंगे। स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ करके फॉलो करते जाएंगे और बनाएंगे शाही टुकड़ा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। तो यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने एक लोटा तकरीबन 2 गिलास पानी जो है वो यूज़ किया है चाशनी बनाने के लिए। और इसके अंदर मैंने डाला है एक चुटकी हल्दी पाउडर कलर के लिए। आप फूड कलर का यूज़ कर सकते हैं, पर मैं अवॉइड करती हूँ। जहाँ तक हो सके हम घर की चीज़ों का ही यूज़ करते हैं किसी भी रेसिपी को बनाने में। तो यहाँ पर मैंने एक चुटकी हल्दी ली है, और उससे आप देख सकते हैं इसका कलर बहुत ही प्यारा आएगा, बिल्कुल फूड कलर की तरह। और साथ में मैंने लिया है 200 ग्राम चीनी, जिसका कि हम यूज़ कर रहे हैं चाशनी को बनाने में। तो गैस की फ्लेम मैंने फुल ही रखी है। हमें इतनी देर ही इस चाशनी को उबालना है जितनी देर में ये चीनी जो है वो इसके अंदर मेल्ट हो जाए। यहाँ पर देख सकते हैं चीनी थोड़ी थोड़ी करके घुलने लगी है, और इसके अंदर हम डालेंगे 7 से 8 दाने इलायची के। इलायची के दाने डालने से बहुत ही प्यारी खुशबू आती है चाशनी के अंदर से। और इसको हम अच्छे से उबलने देंगे। तो इसको तकरीबन 10 से 12 मिनट का वक्त लगेगा बनने के लिए, और हमारी चाशनी जो है वो बिल्कुल तैयार हो जाएगी। तो दूसरी तरफ जो है वो हम ब्रेड तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने 15 पीस लिया है ब्रेड का। नॉर्मल जो ब्रेड हम खाते हैं वही ब्रेड है। तो सबसे पहले हमें इसके कॉर्नर को कट कर लेना है। तो मैं एक एक करके सारे ब्रेड के कॉर्नर जो है वो कट कर लूँगी। और कॉर्नर को हम फेंकेंगे नहीं, उसकी हम कोई और रेसिपी बना सकते हैं, कोई भी ब्रेकफास्ट रेसिपी। तो कॉर्नर को मैंने कट करके निकाल दिया है। और कट होने के बाद कुछ इस तरीके का इसका लुक आएगा। और दूसरी तरफ हम चाशनी को भी चला लेते हैं। तो आप देख सकते हैं इसका कलर, चीनी जो है वो काफ़ी हद तक घुल गई है, थोड़ी सी चीनी रहती है। और आप देख सकते हैं इसका कलर कितना प्यारा आया है। अब जबकि हमने कोई भी फूड कलर नहीं यूज़ किया इसके अंदर, हमने सिर्फ एक चुटकी हाथ से हल्दी का यूज़ किया है। तो यहाँ पर मैंने इस स्टेज के ऊपर इलायची के दाने जो हैं वो डाल दिए हैं। देख सकते हैं मैंने इसको खोल के ही डाल दिया है। और जब चाशनी हमारी अच्छी से पक जाएगी तो हम इसको छान के निकाल लेंगे और इस चाशनी का यूज़ करेंगे। तो दूसरी तरफ जो है ब्रेड भी अच्छे से कट चुकी है। तो ये देख सकते हैं इसके कॉर्नर, और ये है ब्रेड का लुक। तो अब हम इसका यूज़ करेंगे और बनाएंगे शाही टुकड़ा। लेकिन शाही टुकड़ा बनाते वक्त सबसे जो इसकी खास बात है ना, कि ये शाही टुकड़ा जो है तवे के ऊपर बनने वाला है। तो जितनी देर में चाशनी पक के तैयार होती है, उतनी देर में हम दूसरे गैस के ऊपर जो है वो रबड़ी को तैयार कर लेते हैं, जो कि हम शाही टुकड़े के अंदर यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने 1 लीटर जो है वो फुल क्रीम दूध लिया है, देख सकते हैं। और इसके अंदर मैं चीनी ऐड नहीं करूँगी। जो हमने चाशनी तैयार की है ना, उसी के अंदर से हमने 2 कड़छी तकरीबन आधा गिलास के इसके अंदर मिक्स कर दिया है इस चाशनी को, जिससे कि इसके अंदर मीठापन आएगा। इसके अंदर हम शुगर का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे। और दूसरी तरफ देख सकते हैं चाशनी भी हमारी बन के बिल्कुल तैयार है। तो गैस की नॉब को यहाँ पर ऑफ़ कर देंगे, और यहाँ पर दूध अच्छे से गर्म होने देंगे। हल्का सा जब इसके अंदर उबाल आ जाएगा, क्योंकि दूध को मैंने पहले ही उबाल के रखा हुआ था, तो अभी हमें इसको पूरा एकदम से ज़्यादा उबालने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही इसमें हल्का सा उबाल आना शुरू होगा, तो ये देख सकते हैं दूध के अंदर हल्का सा उबाल आ चुका है। और इसके अंदर हमने चीनी को मिक्स नहीं करना, चीनी की जगह हमने चाशनी का यूज़ किया है। इसके अंदर हल्का सा उसका कलर भी आएगा इसके अंदर। और जैसे ही हल्का सा ये दूध गर्म हो जाता है ना, तो इसके अंदर हम डालेंगे मिल्क मेड का आधा डब्बा, जो कि अपना मिठास भी देगा और बहुत ही टेस्टी सा फ्लेवर भी देगा इसके अंदर। तो ये देख सकते हैं, ये मिल्क मेड मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। आधा डब्बा हमें मिल्क मेड का यूज़ करना है, और इसको अच्छे से इस दूध के साथ मिक्स कर देना है। और इसको हम चलाएंगे, और ये अच्छे से इसके साथ ही मिक्स हो जाएगा। तो ये देख सकते हैं, आप ये प्रोसेस को ध्यान रखिए, इसी तरीके से आपने बनाना है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा आपका शाही टुकड़ा। तो ये हम रबड़ी को तैयार कर रहे हैं बनाने के लिए, जिसका यूज़ करेंगे हम शाही टुकड़े पे। शाही टुकड़े का मज़ा ही इसके साथ आता है। तो इसको अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर देना है, हल्की हल्की चलाते हुए। गैस की फ्लेम जो है वो मीडियम से स्लो के बीच में रख देंगे, और इसको चलाएंगे तो मिल्क मेड जो है वो अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो जाए, एक सार हो जाए। और दूसरी तरफ हम क्या करेंगे कि एक कटोरी के अंदर 2 चम्मच हमने लिया है कस्टर्ड पाउडर, ये देख सकते हैं। और इसमें रूम टेम्परेचर के हिसाब से 1 कटोरी दूध जो है वो हम इसके अंदर डालेंगे, और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे।
और मिक्स अच्छे से करना है ताकि इसके अंदर बिल्कुल भी लम्प्स ना रहे। तो ये मैं मिक्स करने के बाद दिखाती हूँ इसका लुक। और दूसरी तरफ जो है वो हमारा दूध भी तकरीबन रेडी हो चुका है, ये देख सकते हैं। और इसके अंदर अच्छी तरीके से जो है वो मिल्क मेड जो है मिक्स हो चुका है। चीनी की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, मिल्क मेड की भी मिठास है और हमने थोड़ी सी चाशनी भी इसके अंदर यूज़ की है, उसकी मिठास है, तो बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा। और यहाँ पर जो है वो कस्टर्ड पाउडर जो है वो बिल्कुल तैयार है। तो थोड़ा थोड़ा करके हम चलाते हुए इसको मिक्स करते जाएंगे, बिल्कुल एक सम से इसके अंदर नहीं डालना, थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करते हुए मतलब इसको चलाते रहेंगे और थोड़ा थोड़ा करके इसके अंदर कस्टर्ड पाउडर को डालते रहेंगे। तो अच्छे से मिक्स कर लिया। थोड़ा सा दूध और डाल दिया है मैंने कटोरी के अंदर, थोड़ा बहुत जो उसके अंदर लगा हुआ था कस्टर्ड पाउडर वो भी यूज़ हो जाए ताकि, और उसको भी मैं इसके अंदर डाल दूँगी और इसको चलाऊँगी और इसको अच्छे से पका लेंगे। तो कुछ ही देर में हमारी रबड़ी जो है वो शाही टुकड़े के लिए बिल्कुल तैयार हो जाएगी। तो इसको हम पकने देते हैं मीडियम फ्लेम के ऊपर, और जब तक हमारी रबड़ी तैयार होती है तब तक कर लेंगे आप छोटा सा काम कि अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम विज़िट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अपना प्यार और सपोर्ट हमारे साथ बनाए रखें, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, पूरी वीडियो देखें तभी आपको समझ में आएगी कि रेसिपी को कैसे बनाना है। सिंपल ट्रिक्स है इसके अंदर जिसको अगर आप फॉलो करेंगे तो बिल्कुल शादी पार्टियों में बनने वाली शाही टुकड़ा की रेसिपी को आप घर पे ही बना पाएंगे बहुत ही आसान तरीके से। तो रेसिपी को पूरा देखें और अपना प्यारा प्यारा सा कमेंट हमारे साथ ज़रूर शेयर करें कि आपको रेसिपी कैसी लगी है। अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका लुक, इसके अंदर गाढ़ापन आना स्टार्ट हो चुका है, तो इसको हम थोड़ा सा और पकाएंगे। और गैस की नॉब को जब हम ऑफ़ कर देंगे ना उसके बाद थोड़ी सी गाढ़ी ये और होगी। तो ये देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ये तैयार होनी शुरू हो चुकी है हमारी रबड़ी, और बहुत ही प्यारा सा इसका कलर आएगा, हल्का सा येलोइश। तो ये देख सकते हैं इतना गाढ़ापन चाहिए हमें। तो ये तकरीबन तैयार है। जैसे हम गैस की नॉब को ऑफ़ कर देंगे ये थोड़ी सी और गाढ़ी हो जाएगी, तो इसको हम रख देंगे। अब ये हमारी बनके बिल्कुल तैयार है। तो गैस की नॉब को ऑफ़ कर देंगे और अब रख देंगे हम कढ़ाई को। तो कढ़ाई को बहुत अच्छे से गर्म करना है। रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है मैंने ब्रेड को फ्राई करने के लिए। तो सबसे पहले जो है इसको अच्छे से गर्म होने देना है, क्योंकि अगर ये थोड़ा भी ठंडा रहेगा ना तो ब्रेड जो है वो इस ऑयल को सोख लेगा अपने अंदर। तो हमें वो चीज़ नहीं चाहिए, जिसके लिए कि हमको इसको अच्छे से गर्म करना है। उसके बाद एक एक करके हम ब्रेड इसके अंदर डालते जाएंगे और गोल्डन ब्राउन कलर का इसको फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले मैंने 2 ब्रेड डाले हैं और इसको हम फ्राई कर लेंगे। पहले एक तरफ से इसको गोल्डन ब्राउन करेंगे, फिर दूसरी तरफ से इसी तरीके से एक एक करके हम सारे ब्रेड को इसके अंदर डालेंगे और फ्राई करके निकालेंगे। तो ये देख सकते हैं इसमें बिल्कुल भी ज़्यादा समय नहीं लगता, और जैसे ही ये मतलब अच्छे से हीट हो जाएगी, ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा, तो बिल्कुल भी समय नहीं लगेगा। एक एक मिनट के अंदर ही ये ब्रेड जो है वो फ्राई होते जाएंगे और फ्राई होके निकलते जाएंगे। तो यहाँ पर देख लें आप ब्रेड बहुत अच्छे से फ्राई हो रहा है, और बस 1 मिनट के अंदर ये ब्रेड फ्राई हो जाएगा। तो इसके बाद एक एक करके हमने सारे ब्रेड को इसी तरीके से फ्राई कर लेना है, दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन, और इसके बाद इसको हम निकालते जाएंगे। तो शाही टुकड़ा बनाने के लिए ना ब्रेड को अच्छे से फ्राई करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि थोड़ा भी ये कच्चा रह जाएगा तो इसके अंदर वो क्रिस्पीनेस नहीं आएगी, जो ही शाही टुकड़े की जान होती है। तो फ्राई करते वक्त आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि ऑयल जो है वो बहुत अच्छे से आपका गर्म हो। तो फ्रेंड्स ये शाही टुकड़ा जो है ना शादी पार्टियों में बहुत बनता है, दिल्ली की बहुत ही ज़्यादा फेमस रेसिपी है। और लखनऊ क्योंकि नवाबों का शहर है तो शाही टुकड़ा वहाँ की भी बहुत बड़ी खासियत है। तो ये देख लें ब्रेड बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है, तो बस एक एक करके मैं सारे ब्रेड को इसी तरीके से फ्राई करके निकाल लूँगी, और उसके बाद फिर हम प्रोसेस करेंगे तवे वाला, जो कि सबसे ख़ास ट्रिक है इसकी, इस रेसिपी की, कि तवे पे शाही टुकड़ा कैसे बनाया जाए। क्योंकि आपने देखा होगा कि कढ़ाई में, फ्राई पैन में सब मतलब शाही टुकड़े की रेसिपी को सब शेयर कर रहे हैं, लेकिन तवे के ऊपर कैसे बनेगी, तो आज मैं आपके साथ वो रेसिपी शेयर करने वाली हूँ कि तवे पे कैसे बनाएंगे हम शाही टुकड़े को। तो ये ब्रेड जो है देख सकते हैं कितने ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं। तो एक एक करके मैं इस तरीके से सारे ब्रेड को सेक लूँगी, और सेकने के बाद निकाल के और फिर हम आखिरी का प्रोसेस तैयार करेंगे शाही टुकड़े को सजाने का, सजाने से पहले उसको तवे के ऊपर पकाने का। तो ये बिल्कुल रेडी हो चुके हैं सारे ब्रेड। तो बस अब हम गैस के नॉब को ऑफ़ कर देंगे, इस ब्रेड को भी निकाल लेंगे, और निकालने के बाद दिखाती हूँ कि सारे ब्रेड जो है वो सिकने के बाद कैसे लग रहे हैं।
ये रेसिपी सर्दियों में खाने का अपना ही मज़ा है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। और अगर आप घर पे इसको बनाते हैं ना बिल्कुल बाहर मार्केट की तरह, शॉप की तरह, तो उसकी तो बात ही अलग होती है। जब अपने हाथों से कोई चीज़ बनाई जाती है तो उसका टेस्ट ही बहुत अलग होता है। तो बच्चों को भी बहुत पसंद आने वाली है, बड़ों को भी पसंद आने वाली है, और इसको बना के रख लें आप, कई दिनों तक इसका यूज़ कर सकते हैं। तो बस ये ब्रेड जो है वो तैयार है ऑलमोस्ट सारी। तो इसको प्लेट के अंदर निकाल लेंगे। दूसरी तरफ चाशनी की नॉब को हमने ऑफ़ कर दिया था, तो एक बार गैस को ऑन करके इसको हल्का सा गरम और कर लेंगे। और गरम करने के बाद जो इसमें इलायची के छिलके हैं और बीज हैं वो हम निकाल लेंगे। और यहाँ पर प्लेट में देख सकते हैं इसका लुक ब्रेड का कितने ज़्यादा क्रिस्पी है बने हैं ये। तो मैंने कुछ ब्रेड को बीच में से कट कर लिया था और कुछ जो है वो साबुत हैं। तो बस अब हम इसका लास्ट प्रोसेस करेंगे इसको पकाने का, जो कि इसका मेन प्रोसेस है, जिससे कि इस शाही टुकड़े का शाही रूप जो है वो आएगा सामने। तो एक एक करके हम चाशनी के अंदर इसको डिप करेंगे और एक प्लेट के अंदर जो है वो इसको मैनेज करेंगे, मतलब प्लेट के अंदर लगाएंगे। तो प्लेट का साइज़ जो है ना वो थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए, क्योंकि उस प्लेट के अंदर ही हम इसको पकाने का काम करेंगे। तो एक एक मिनट के लिए इसके अंदर डिप कर देंगे, अच्छे से चाशनी जो है इसके अंदर चली जाए। और एक एक मिनट के बाद इसको निकालेंगे और प्लेट के अंदर लगाते जाएंगे। तो एक के ऊपर एक रख के डबल ब्रेड की कोटिंग करनी है आपने। तो ये देख सकते हैं एक एक करके उस बर्तन के अंदर ब्रेड को हम डालेंगे और प्लेट के अंदर जो है वो पूरा मतलब इसको लगा लेंगे। तो यहाँ पर मैं एक एक करके ब्रेड को इसके अंदर डालती जा रही हूँ और उसके बाद प्लेट के अंदर उसको मैं लगाती जा रही हूँ। तो इसको लगा लेंगे। और प्लेट का साइज़ आप ध्यान रखें कि प्लेट का साइज़ थोड़ा बड़ा होना चाहिए, क्योंकि हम उस प्लेट के अंदर ही शाही टुकड़े की पूरी रेसिपी को तैयार करेंगे और गैस के ऊपर पकाएंगे। तो देख लेना है आपने कि प्लेट का साइज़ जो है वो हमारा बड़ा हो, तवे से बड़ा हो। तो एक एक करके मैंने सारे ब्रेड जो हैं वो यहाँ पर डाल लिए हैं और डालने के बाद अब मैं निकाल के उसके ऊपर लगा लूँगी। और लगाने के बाद चाशनी का कलर इतना प्यारा है, इसलिए ब्रेड को जब हम इसके अंदर डाल रहे हैं ना तो ब्रेड का कलर भी बहुत ज़्यादा प्यारा आ रहा है। देख सकते हैं आप ब्रेड का कलर। और उसको मैंने प्लेट के अंदर ये पूरा लगा लिया है, अच्छे तरीके से इसको सेट कर दिया है मैंने और डबल कोटिंग की है। उसके बाद जो चाशनी है ना वो हम इसके ऊपर डालेंगे, चारों तरफ से चाशनी जो हमारी बची हुई है ना वो करछी की हेल्प से इसके चारों तरफ डाल देंगे। और तवे को जो है ना वो रख देंगे हम, लोहे के तवे को जिस पे हम चपाती बनाते हैं वो हम रख देंगे गैस के ऊपर ऑन करके और उसको अच्छी तरीके से हीट करेंगे, गरम करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं ब्रेड के ऊपर मैं चाशनी को डालती जा रही हूँ। और चाशनी डालने के बाद इस प्लेट को हमें उठा के तवे के ऊपर रखना है। इस वजह से मैंने बोला था कि प्लेट का साइज़ जो है ना वो बड़ा होना चाहिए, ताकि अच्छी तरीके से ब्रेड जो है वो इसके अंदर सेट हो सके। और क्योंकि हमें इसको पूरा पकाना है अब, ये इसका वो ख़ास तरीका है जो कोई भी कुक आपको नहीं बताता कि शाही टुकड़ा इतना सॉफ्ट और इतना टेस्टी कैसे बनता है। चाशनी डालने के बाद अगर हम उसको पकाएंगे नहीं तो उसके अंदर वो सॉफ्टनेस नहीं आती। तो तवे के ऊपर अब हम इस प्लेट को रखेंगे, देख सकते हैं चाशनी जो है वो चारों तरफ से आपको नज़र आ रही है। तो ये मैंने रख दिया है प्लेट को तवे के ऊपर और गैस ऑन है। और गैस की फ्लेम जो है पहले हम तवे को अच्छे से गर्म कर लेंगे, उसके बाद मीडियम फ्लेम कर लेंगे, ताकि चाशनी जो है वो नीचे से पके और जले ना। तो चाशनी को हमें पकाना है, जलाना नहीं है। तो गैस देख सकते हैं तवे के ऊपर मैंने इसको रखा है और अभी आपको थोड़ी देर में पता चल जाएगा जब इसके अंदर उबाल आना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये हमारी रेसिपी का मेन पार्ट है, जब हमारा शाही टुकड़ा जो है वो पक रहा है तवे के ऊपर। और ये चाशनी जो है वो बिल्कुल कुछ ही देर में इनविजिबल हो जाएगी, बिल्कुल नज़र नहीं आएगी और ब्रेड का साइज़ जो है ना वो डबल हो जाएगा। मतलब ये प्लेट में आपको कोई भी जगह जो अभी खाली नज़र आ रही है ना, वो कोई भी जगह आपको खाली नज़र नहीं आएगी, बिल्कुल अच्छी तरीके से फैल जाएगा। तो ये देख सकते हैं आप इसका लुक, चाशनी जो है वो कितनी अच्छी तरीके से रस बस गई है इसके अंदर। और थोड़ा बहुत जो स्पेस है ना वो बिल्कुल फिल हो जाएगा। और फिल होने के बाद यही मेन इसका प्रोसेस होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने अच्छे से उबाल आ रहे हैं प्लेट के अंदर और प्लेट के अंदर हमारा शाही टुकड़ा जो है वो बन के तैयार हो रहा है। तो इसको 5 से 7 मिनट लगते हैं और शाही टुकड़े जो है ना वो सॉफ्ट होके और पूरी प्लेट के अंदर अपनी जगह को एडजस्ट कर लेगा और बिल्कुल भी चाशनी नज़र नहीं आएगी और ना ही प्लेट का कोई भी खाली हिस्सा नज़र आएगा।
और यही इसका मेन पार्ट है शाही टुकड़े का। शाही टुकड़े की खासियत यही है कि मुंह में मलाई की तरह घुल जाएगा और इतना ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। तो एक बार इस तरीके से आप शाही टुकड़े को अपने घर में बना के देखिए, बिल्कुल बाज़ार का खाना भूल जाएंगे। शादी पार्टियों में इसी तरीके से बनाया जाता है शाही टुकड़ा, जो कि मुंह में एकदम से मलाई की तरह घुल जाता है, स्वादिष्ट। तो अगली बार जब भी आपको शाही टुकड़ा खाने का मन करे तो घर पर ही बनाएं और खाएं, खिलाएं और बहुत सारी तारीफ़ें पाएं। तो ये देख सकते हैं पूरी प्लेट के अंदर जो है वो पूरा एडजस्ट हो चुका है, कोई भी जगह खाली नहीं है और कितनी अच्छी फुलावट आ चुकी है। तो गैस की नॉब को मैंने ऑफ़ कर दिया है और हल्का सा इसको हम ठंडा होने देंगे 4 से 5 मिनट के बाद। और उसके बाद फिर जो हमने रबड़ी तैयार की थी ना, वो इसके ऊपर डालेंगे। ये देख सकते हैं हल्का सा ठंडा करना है हमने इसको, ज़्यादा ठंडा नहीं करना, ताकि रबड़ी को ये अच्छी तरीके से अंदर भी अपने एब्जॉर्ब कर ले। तो पूरी रबड़ी जो है हमने चारों तरफ से इसके ऊपर फैला देनी है और फैलाने के बाद कुछ ड्राई फ्रूट जो है वो उसका यूज़ करेंगे हम। बहुत ही सिंपल रेसिपी है लेकिन बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है और बहुत ही टेस्टी लगती है। इसी वजह से शादी पार्टियों में इस रेसिपी को बनाया जाता है ख़ास तौर पे और बहुत ही ख़ास रेसिपी है। तो एक बार ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें। बहुत सिंपल तरीके के साथ मैंने आपके साथ ये रेसिपी शेयर की है। तो ड्राई फ्रूट्स को हम अच्छे से डाल देंगे चारों तरफ इसके ऊपर। और अगर आपके पास चांदी का वर्क है तो उसका यूज़ भी करें इसके ऊपर लगाने के लिए। मेरे पास इस वक्त वो अवेलेबल नहीं है तो मैंने उसका यूज़ नहीं किया, लेकिन अगर आप वो लगा लेंगे तो बिल्कुल ये 101% जो है वो बिल्कुल शॉप वाला ही लगेगा। तो ये ड्राई फ्रूट्स मैंने सारा इसके अंदर डाल दिया है और इसको तकरीबन 6 से 8 घंटे के लिए हम फ्रिज के अंदर रख देंगे ठंडा होने के लिए। और ठंडा होने के बाद इसका लुक ही बिल्कुल चेंज हो जाएगा। देख सकते हैं अभी भी कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है देखने वक्त। और आप देख सकते हैं कि कितनी सिंपल चीज़ें हैं और सारी चीज़ें हमारे किचन में होती हैं। और ये स्वीट जो है वो बाहर मार्केट में कितनी ज़्यादा कॉस्टली मिलती है। तो यहाँ पर मैं 1 घंटे के बाद दिखा रही हूँ आपको इसका लुक। तो हमें तकरीबन 6 से 8 घंटे तक इसको ठंडा होने देना है और ठंडा होने के बाद बिल्कुल चिल्ड हो जाएगा। और चिल्ड होने के बाद इसका खाने का जो मज़ा है ना, बस मुंह में एकदम मक्खन की तरह घुलने वाली ये रेसिपी आपको कैसी लगी है, अपना फीडबैक आप मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। चैनल पे फर्स्ट टाइम विज़िट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और अपना प्यार और सपोर्ट हमारे चैनल के साथ बनाए रखें। चैनल को ग्रो करने में आप हमारी हेल्प करें। तो ये आप देख सकते हैं 8 घंटे के बाद इसका लुक। तो इसको अब हम कट कर लेंगे और कट करने के बाद देखते हैं कि कैसा लग रहा है ये कट होने के बाद। तो देख के खाने का मन तो कर रहा है, तो बस दे रही हूँ मैं। देख लीजिए आप कितनी आराम से कट रहा है ये। और एक कटने के बाद जब हम इसको खाएंगे ना तो बस खाते ही रह जाएंगे। और अब की बार सर्दियों में इस रेसिपी को ज़रूर बनाएं स्वीट के रूप में और ज़रूर अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करें। तो आ जाएं आप, टेस्ट करें और टेस्ट करके बताएं कि ये शाही टुकड़ा आपको कैसा लगा है खाने में। ये देखें इसका लुक और टेक्सचर, बिल्कुल मतलब मन कर रहा है कि अभी खा लूँ। और यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है और बहुत ही सिंपल चीज़ों के साथ ही रेसिपी बनती है। तो कोई मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करके ज़रूर बताएं कि ये रेसिपी कैसी बनी है। तो जब तक आप इस रेसिपी को टेस्ट करते हैं, मैं आती हूँ एक नई रेसिपी के साथ बहुत जल्द। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। Find the real me. So let's go, seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Now we show